ইলাহা ইল্লাল্লাহু লা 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 ইলাহা ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ আল্লাহ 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 আল্লাহ
जिक्र में कहीं भी गलती पाई या अल्लाह उसको दरगुजर इलाही उसको माफ़ कर या अल्लाह हमारे जितने बड़े छोटे गुनाह हैं या अल्लाह उन गुनाहों को माफ़ फरमा या अल्लाह उन गुनाहों को माफ़ फरमा कर नेकियों में या अल्लाह हमें आइंदा भी नेकी और हर रोज़ हर घड़ी हर लम्हा तेरा ही जिक्र करने की आमीन इलाही या अल्लाह तेरा जिक्र करने की तौफीक दे। इलाही या अल्लाह हर खून के कतरे हर खून के कतरे हर सुभान। जिस्म के कतरे कतरे में या अल्लाह इलाही हमारा तेरा ही जिक्र नसीब सुभान अल्लाह इलाही तेरा ही आमीन जिक्र इलाही नसीब आमीन इलाही या सुभान अल्लाह कोई ऐसी घड़ी पल ऐसा ना हो सुभान कि अल्लाह जिस घड़ी में तेरा नाम ना लिया सुभान अल्लाह इलाही आमीन या इलाही अल्लाह हमारा मुंह खुले जुबान हिले सिर्फ तेरे नाम के इलाही तेरे जिक्र के लिए इलाही तेरे जिक्र के लिए इलाही हम उठने बैठते सोते जागते या अल्लाह सिर्फ तुझको ही पता इलाही आमीन सुभान अल्लाह तुझको माशाअल्लाह ही पता सुभान अल्लाह आमीन इलाही करम फरमा करम फरमा करम फरमा इलाही करम इलाही ला इलाहा इल्लल्लाह। इलाही अल्लाह बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तेरे शुक्र मेरे